एक दिन में यहाँ कोई कुछ नहीं बनता यार। तुम्हें अगर कुछ पाना है तो हर दिन तपना होगा। मन हो या ना हो तुम्हें खुद को झोंकना होगा। जिसने भी यहाँ अलग रास्ता चुना है उसे आराम को पीछे छोड़ना पड़ा। जो एक दिन में यहाँ कोई कुछ नहीं बनता यार। तुम्हें अगर कुछ पाना है तो हर दिन तपना होगा। मन हो या ना हो तुम्हें खुद को झोंकना होगा। जिसने भी यहाँ अलग रास्ता चुना है उसे आराम को पीछे छोड़ना पड़ा। अपना समय खुद को दो। नहीं पढ़ने का मन कर रहा है, जिम में रहो, शरीर बनेगी। नहीं पढ़ने का मन कर रहा है, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में बैठो, दिमाग